वेलकम टू गाइस। हमने एक नया जॉब ढूंढा है, नागपुर टू कोल्हापुर। अभी हमें जाना है उधर, हमारा सामान लेके, मतलब उनका जो उनने सामान मंगाया उनका वो लेके। चलो फाइनली हम आ चुके हैं, तो चलो। चलो अभी हम आ चुके हैं बाहर गेट के। तो अभी मैं चलाने वाला हूँ ट्रक को। चलो चलो यार, एक भी गाड़ी नहीं दिख रही इधर। मैं स्पीड को ज़्यादा कर देता हूँ। चलो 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 चलो। डिंग चिका डिंग चिका। भाई बहुत ही जल्दी से और बहुत दूर से टर्न लेने वाला था, पर ट्रक बहुत हेवी है ना, टर्न लेने में बहुत कंट्रोल नहीं होती ना। चलो अभी जाते हैं, कोई नहीं। चलो अभी जाते हैं। स्पीड को ज़्यादा कर देता हूँ मैं थोड़ा सा। चलो अभी जाते हैं। यार ये ट्रक कौन सा है पता नहीं। यार ये बस है। हम जाते हैं। चलो आपको पता है मुझे बहुत ही हेवी हो रहा है ट्रक चलाने में। पर आप कौन से ट्रक लेने वाले हो? कमेंट में ज़रूर बताना। पता नहीं कि ये कौन सा ट्रक है। पीछे से हॉर्न दे रहा है यार, जा भी नहीं रहा। मैंने इतनी जगह छोड़ी है, इसलिए जा नहीं रहा क्या पता नहीं। गया लगता है। 40 की स्पीड माइनस। चलो अभी 40 की स्पीड रखते हैं, पर कोई नहीं। अभी इधर 70 की स्पीड दिखा रहे, तो अभी जाते हैं हम 70 की स्पीड डाल के। क्या आप सिर्फ एक ही फॉलोअर चाहिए मुझे? मैं आपके लिए इतने बड़े बड़े मिशंस लेता हूँ और आपके लिए ट्रक भी चलाता हूँ। और ये आप सिर्फ एक की लाइक कर दो या फॉलो, सिर्फ एक। अरे भाई यार, जाने ही नहीं दे रहे यार, ये क्या है? पेट्रोल खत्म हो रहा है, पेट्रोल पंप ढूंढना पड़ेगा। देखो ये अभी नीचे जाएंगे हम। ओ भाई अभी हम आ चुके हैं भाई। फाइनली हम आ चुके हैं। मैंने एक भी ठोका नहीं अब,
क्योंकि मैंने अच्छे से ड्राइविंग की है। मुश्किल की। चलो अब सिग्नल है इधर ही रखता हूँ। अब भाई रुकना, सिग्नल है दिख भी नहीं रहा। कौन सी गाड़ी है ये? सिग्नल तोड़ने बोल रही है यार। अबे भाई यार, ये रेड होने से भाई भाग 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 भाग। कोई नहीं। अरे भाई यार, पेट्रोल डलवाना था वो भी गया। चलो यू टर्न लेके जाता हूँ, आगे तो ट्रैफिक है। अरे भाई चलना, ना ओ हाँ। चलो अभी आ चुके हैं हम पेट्रोल पंप पर पेट्रोल डलवाने। चलो हमने अभी पेट्रोल डलवा लिया है, तो हम जाते हैं वापस। पता नहीं वो गाड़ी कौन चला रहा था, ऐसे ढिंचक कर रहा था। पता नहीं यार कौन चलाता है ऐसे। अरे यार इधर तो ट्रैफिक हो गया है, पर कोई नहीं, मैं हैवी ड्राइवर हूँ तो निकल दूँगा। मैं तो निकल गया, बाकी का क्या मुझे नहीं पता। चलो हम तो आ चुके हैं, मैंने इंडिकेटर दे दिया है। ऑटो है गेट, तो हम अभी आ चुके हैं अंदर। तो अभी हमें लगाना है पार्किंग पर। चलो जॉब कंप्लीट। थैंक यू गाइस, मैं अभी नेक्स्ट वीडियो में आऊँगा। चलो बाय बाय, थैंक यू।